हेलो दोस्तों, इन्फोड्रग के एपिसोड 2 में आपको खुश आमदीद। तो आज हम बात करेंगे जिस सिरप के बारे में, उसका नाम प्रोस्पान है और जेनरिक नेम आईवी लीफ है। तो आज हम इस सिरप के यूज़, इफ़ेक्ट एंड साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करेंगे और इस वीडियो के लास्ट में आपको कुछ मल्टीनेशनल ब्रांड भी बता दिए जाएंगे जिससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी इस सिरप को परचेज़ करने में, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस सिरप के बेनिफिट के बारे में। इस सिरप के यूज़ से खांसी ख़त्म हो जाती है और ये हर किस्म की खांसी में आराम पहुंचाता है, जैसा कि बलगमी खांसी में और खुश्क खांसी के लिए भी बेहतरीन है। और ये सीने में रेशे को ख़त्म कर देता है, जिसकी वजह से सांस की तकलीफ़ में आराम आ जाता है। और इस सिरप की सबसे अच्छी बात यह है कि ये एक हर्बल प्रोडक्ट है, जिसके इस्तेमाल से किसी किस्म का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता और ये शुगर फ्री होता है। शुगर के मरीज़ भी इस सिरप को इस्तेमाल कर सकते हैं और इसमें अल्कोहल भी नहीं होता, जिससे नींद का भी कोई मसला नहीं होता। तो बात कर लेते हैं इसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है। 2 से 12 साल के बच्चों के लिए 2.5 ml दिन में 3 टाइम, 12 से 18 साल के बच्चों के लिए 5 ml दिन में 3 टाइम और इनसे बड़े अफराद के लिए 10 ml दिन में 3 टाइम। और अब बात कर लेते हैं इस सिरप की वार्निंग के बारे में कि कौन कौन इस सिरप को इस्तेमाल नहीं कर सकता। ये सिरप हर कोई इस्तेमाल कर सकता है। ये एक हर्बल प्रोडक्ट है और अगर किसी को इस सिरप से एलर्जी हो तो ये सिरप इस्तेमाल ना करें। और अब बात कर लेते हैं इस सिरप के मल्टीनेशनल ब्रांड की। प्रोस्पान सिरप जो कि हाइनून कंपनी का आता है, कॉफर सिरप जो कि हिल्टन कंपनी का आता है, हेलेक्सिया सिरप जो सल का है और ओलकफ सिरप जो गेट्स का आता है और कफजी सिरप जो कि ग्लोबल का आता है। कफनोवेक सिरप हर्बियन कंपनी का आता है, कॉम्बिनोल सिरप एडको का आता है और डॉक्टर कफ सिरप जो कि हाइमोंड का आता है।